अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। माशाल्लाह जी, गाड़ी है 2025 मॉडल, 25 मॉडल है वेल। ये आप देख सकते हैं, बिल्कुल फ्रेश गाड़ी है जी, नई। नंबर भी लगा हुआ है जी इस्लामाबाद का। आप गाड़ी देख सकते हैं, बिल्कुल नई गाड़ी है, 25 मॉडल। ये बैक लुक भी देख सकते हैं। ये साइड प्रोफाइल भी देख सकते हैं। इधर से भी रूम देख सकते हैं गाड़ी का। सनरूफ, ये आप इधर से भी रूम देख सकते हैं। ये सारा ब्रांड न्यू गाड़ी है जी, बिल्कुल। आप चेक कर सकते हैं। और गाड़ी की लोकेशन है जी मीरपुर आज़ाद कश्मीर। और इसकी जो डिमांड कर रहे हैं मालकान, वो 87 लाख। यानी कि 87 लाख रुपया डिमांड है। और कमी बेशी मौके पर हो जाएगी। तो जिस भाई को चाहिए वो रब्ता कर सकता है जी। 0395 12 136, 0395 12 136, ये रब्ता कर सकते हैं आप। गाड़ी की लोकेशन मीरपुर आज़ाद कश्मीर है। थैंक यू वेरी मच।